गजरोला रेलवे स्टेशन पर बाइक लेकर पहुंचे अध्यापक को महिला आरपीएफ कांस्टेबल ने रोका तो हुई हाथापाई। पुलिस ने पकड़ा, मुकदमा दर्ज, जांच शुरू। आपको बता दें कि शनिवार देर रात 1:45 पर गजरोला रेलवे स्टेशन पर उस वक्त अफरा तफरी का माहौल बन गया जब एक अध्यापक अपनी बाइक लेकर रेलवे स्टेशन पर पहुंच गए। वहां आरपीएफ महिला सिपाही कांस्टेबल कविता अपनी ड्यूटी कर रही थी। इस दौरान कविता ने बाइक ले जाने को मना किया तो अध्यापक हरीश ने उनके साथ हाथापाई करनी शुरू कर दी, जिससे मौके पर अफरा तफरी का माहौल बन गया। इस दौरान आरपीएफ के अधिकारियों ने आरपीएफ महिला कांस्टेबल कविता की तहरीर पर मुकदमा दर्ज कर लिया और अध्यापक का गजरोला सीएचसी में मेडिकल भी कराया है। इस दौरान रविवार दोपहर 2 बजे आरपीएफ अधिकारियों ने जानकारी देते हुए बताया है कि मामले में जांच पड़ताल कर आगे की कार्रवाई की जाएगी।